بسم الله الرحمن الرحيم. Dear student, السلام عليكم. Here we have a problem. Find the ordinary point, singular point, regular singular point and irregular singular points of the differential equation. This is a homogeneous second order linear differential equation with variable coefficients. It is homogeneous due to the reason here we have zero. That is, here we have no function of x. That is, we do not have any term having x only. Moreover, here we do not have term having constant. यहाँ पे constant नहीं है, यहाँ पे function of x नहीं है, यानी वो term ऐसा term नहीं है जहाँ पे सिर्फ x हो या constant हो. तो इस वजह से ये एक homogeneous function है और ये second order है because of y double dash. Moreover, it is a linear differential equation because the maximum power of y and maximum power of its derivative here and here, the maximum power is 1. So it is a linear differential equation. Moreover, this is a differential equation with variable coefficients. By the variable coefficient, we mean the coefficients are polynomial in x. यहाँ पे जो coefficient है ये polynomial in x है, ये भी polynomial है, ये भी है. इसी polynomial in x को हम p naught, इसको हम p1 और इसको हम p2 कहते हैं. और इसी differential equation का जो standard form है वो ये है. This is the standard form of the differential equation. If we compare both the differential equation, we see that this p naught is equal to this coefficient which is here. Now this p1 coefficient is equal to x minus 1 which is here. Now p2, this p2 is equal to 4x. Now these are the values used to find the ordinary point and singular point. Now for ordinary point वो सारी values होती हैं x की, वो सारी values जिस पर p0 non-zero हो, तो उन सब values को हम ordinary point कहते हैं. तो for ordinary points p naught x will never be zero. That is, those value of x at which p naught is not equal to zero, those values of x are called ordinary point. अब p naught x non-zero है, p naught की value हमारे पास ये है, तो इसको हमने यहाँ पे रखा. Now here we have the product not equal to zero. So either the first vector is non-zero or the second is non-zero. This vector which is non-zero gives us x not equal to zero, and this vector which is non-zero gives us x not equal to 1. अगर हम 0 के अलावा और 1 के अलावा बाकी जितनी भी वैल्यूज p नॉट में अगर हम सब्स्टिट्यूट करें तो इसकी वैल्यू 0 नहीं आएगी. देयरफॉर एवरी वैल्यू ऑफ x इज एन ऑर्डिनरी पॉइंट एक्सेप्ट x 0 एंड x इज इक्वल टू 1. तो यहां पे अगर हम क्वेश्चन में देख ले, ये कोएफिशिएंट p नॉट है, तो अगर x हम 0 ले ले तो p नॉट 0 हो जाता है, लिहाजा x इज इक्वल टू 0 ये ऑर्डिनरी पॉइंट नहीं है. अगर x हम यहाँ पे 1 पुट कर ले तो p नॉट 0 हो जाता है, लिहाजा x इक्वल 1 भी ऑर्डिनरी पॉइंट नहीं है. तो 0 और 1 ये दोनों ऑर्डिनरी पॉइंट नहीं है. 0 और 1 के अलावा जितनी भी x की वैल्यूज हैं वो सारे ऑर्डिनरी पॉइंट हैं. तो ऑर्डिनरी पॉइंट को हमने मालूम किया, अब हम सिंगुलर पॉइंट देखते हैं. तो सिंगुलर पॉइंट के लिए हम क्या करते हैं, इसी p नॉट को हम लेते हैं और देखते हैं कि x की वो कौन सी वैल्यू जिस पर p नॉट 0 हो जाती है. तो ऑलरेडी हमने मालूम किया है 0 और 1 ये हमारे पास सिमिलर पॉइंट्स होंगे. तो अब हम देखते हैं सिमिलर पॉइंट. सिमिलर पॉइंट वो सारी वैल्यूज होती है जिस पे p नॉट 0 हो जाती है. फॉर सिमिलर पॉइंट, फॉर सिमिलर पॉइंट p नॉट विल बी इक्वल टू 0. दोस वैल्यू ऑफ x एट व्हिच p नॉट इज इक्वल टू 0, दोस वैल्यूज ऑफ x आर कॉल्ड सिमिलर पॉइंट. तो p नॉट x अगर 0 हो तो x की उन सब वैल्यूज को हम सिंगुलर पॉइंट कहते हैं. अब p नॉट क्या है, p नॉट ये है इक्वल टू 0. अब इसको हल करना है, तो जब हम हल करते हैं, ऑलरेडी इसको हमने हल किया हुआ है, तो x 0 आएगा या x 1 आएगा. तो ये दोनों क्या है, आर द सिंगुलर पॉइंट. अब वो हमने देखना है कि ये दोनों वैल्यूज सिंगुलर पॉइंट्स ये रेगुलर है या इररेगुलर. तो रेगुलर सिंगुलर पॉइंट का जो डेफिनेशन है वो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, एट पॉइंट x इक्वल टू 0. अब देखना है कि ये 0 रेगुलर सिंगुलर पॉइंट है या इररेगुलर सिंगुलर पॉइंट है. तो ये डेफिनेशन है, लिमिट ऑफ x माइनस a पी एक्स वेयर x टेंड्स टू a. a क्या है, 0 और 1. 0 और 1 को हम x इक्वल टू a कहते हैं. दिस इज वैल्यू ऑफ a, वैल्यू ऑफ a. तो ये हमारे पास जनरल फार्मूला है. अब इसी a की जगह हम इसी 0 को पुट करते हैं और p बराबर है p1 डिवाइडेड बाय p ना. तो जब हम वैल्यूज पुट करते हैं, a की जगह हम इसी वैल्यू को पुट करते हैं या भी पुट करते हैं, और p1 और p0 की वैल्यू हमने यहां पे रखे. अब अगर हम देख ले तो x - a
माइनस वन और एक्स माइनस वन ये आपस में कैंसिल होगा, देख ले ये दोनों आपस में कैंसिल होगा। तो हमारे और यहाँ एक्स है, यहाँ पे एक्स टू है, तो वन एक्स विल बी कैंसिल विद वन एक्स है, तो ये आएगा एक्स की जगह अगर हम जीरो पुट करेंगे तो जीरो जो कि इन्फिनिटी आएगा। क्योंकि यहाँ पे वैल्यू हमें फाइनाइट नहीं मिला तो इसको हम नॉन एनालिटिक, अगर यहाँ फाइनाइट वैल्यू आ जाए तो हम कहते हैं कि एनालिटिक है, अगर इनफाइनाइट आए तो नॉन एनालिटिक है। तो हमने ए को जीरो को चेक किया, हमारे पास वैल्यू इन्फिनिटी आ गया यानी फाइनाइट नहीं आ गया, लिहाजा जीरो के बारे में हम कह सकते हैं कि ये एफ वैल्यू सिंगुलर पॉइंट है। जीरो हमारे पास सिंगुलर पॉइंट था, लेकिन जब इसको फर्दर हमने चेक किया तो यहाँ पे वैल्यू इनफाइनाइट आ गया, लिहाजा जीरो एफ वैल्यू सिंगुलर पॉइंट है। अब देखना ये है, अब हमने चेक करना है वन को, तो हमारे पास वन को चेक करने के लिए हमने यहाँ पे वन लिया और हमारे पास जो फार्मूला है लिमिट एक्स माइनस ए ये वाला पी वन डिवाइड बाई पी नॉट, हमारे पास ये बुनियादी फार्मूला है लिमिट ऑफ एक्स माइनस ए पी वन डिवाइड बाई पी नॉट। तो इसी फार्मूले को हमने यहाँ पे दोबारा लिखा, सॉरी यहाँ पे दोबारा लिखा ए क्या है, ए मसावी है वन, तो यहाँ पे हमने वन लिखा, यहाँ भी वन लिखा और ये पी वन है ये पी नॉट है। अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, एक्स की जगह अगर हम वन पुट कर ले तो यहाँ पे वन माइनस वन जीरो आएगा, यहाँ पे वन पी वन है तो जीरो आएगा, जीरो फाइनाइट वैल्यू है। अब हमने रेगुलर सिंगुलर पॉइंट का जो सेकंड डिफिनेशन है, दिस इज द फर्स्ट कंडीशन टू चेक वेदर सिंगुलर पॉइंट इज रेगुलर आर नॉट। तो रेगुलर सिंगुलर पॉइंट का ये जो फर्स्ट कंडीशन इसको हमने चेक किया वो सेटिस्फाई हो गया। अब हमने देखना है इसी को, तो अब यहाँ पे एक्स माइनस ए लिमिट एक्स माइनस ए स्क्वायर पी टू डिवाइड बाई पी नॉट, तो ए हमारे पास क्या है, दिस इज ए, तो जब हमने वैल्यू चेक किया पी टू की वैल्यू भी हमारे पास ऊपर है और पी नॉट की वैल्यू भी है, अब हमने सिंप्लीफिकेशन करना है, तो हमारे पास ये फैक्टर और ये खत्म हो गए, इसी तरह ये एक्स और यहाँ पे एक्स खत्म हो गए, तो फोर डिवाइड बाई हमारे पास क्या आएगा, फोर इंटू एक्स माइनस वन आएगा, यहाँ पे हमारे पास आएगा एक्स स्क्वायर, तो एक्स की जगह अगर हम वन पुट कर ले तो वन माइनस वन यहाँ पे जीरो, जीरो इंटू फोर जीरो आएगा, वन होगा जीरो आ गया, फाइनाइट आ गया। तो हमारे पास ये जो फर्स्ट कंडीशन था इसमें भी हमें फाइनाइट वैल्यू मिला है और ये जो दूसरा शर्त था उसमें भी हमें फाइनाइट वैल्यू मिला, दैट इज व्हाई एक्स इज इक्वल टू ए इज इक्वल टू वन, दिस इज दी सिंगुलर पॉइंट। तो ये सिंगुलर पॉइंट क्या है, इट इज अ रेगुलर सिंगुलर पॉइंट।